ICAI members are known as the complete business solution providers. And with their wide range of knowledge and experience, they can provide various professional services regarding how business is set up, how it is run competitively to make profits not only for its investors, but also to contribute to the government through taxes and to pay back to the society through CSR, and by creating multiple employment generation options and many more. These are the reasons which make chartered accountants the growth bearers towards nation and economy in true sense. Namaskar and a very warm welcome to this amazing and unique talk series, Chartered Accountants, The Growth Gears. It is presented by the Committee for Members in Industry and Business, the Institute of Chartered Accountants of India. This is Shilpa Bhavna, and today I'm going to take you to the world of limelight. I'm talking about the media industry, the journalism, the broadcasting. So it seems really interesting, right? Today we are going to meet a chartered accountant who has a record of gearing up a media channel to the top position. So get ready. Media is known as the fourth pillar of democracy. It plays a crucial role in updating us, and it is not just about our own country, but also about the countries across the world. While we can call media the information gear, at the same time we can call chartered accountants the growth gears. But have you ever wondered that if we combine both of them, what would be the result like? Well, to answer that, today we are here in Mumbai at the newsroom of Zee Business. You can hear a lot of kiosks behind me, but trust me, you are going to find this kiosk in every newsroom in the world. Soon we are going to enter the studio of Zee Business, and we are meeting whom? We are meeting the managing editor of Zee Business, who is a chartered accountant himself. Let's get ready to meet CA Anil Singhvi. Anil Singhvi is a popular face in the media industry. A qualified chartered accountant and company secretary, he has more than two decades of diversified experience of working in media, capital, and financial services markets. Anil Singhvi's enriched knowledge and experience led him to win several awards. His unbiased views on stock market and economy sector helped the business channels to scale new heights and motivated the aspiring chartered accountants of the country. Sir, most welcome to the program. Thank you so much, Shilpa. Thank you so much. Sir, firstly, I would like to know, you are a chartered accountant and you are into not only into the organizational setup of the Zee Business, but you are also appearing on the screen. So was that a dream to be on the screen always? So, it came all of a sudden to my life, actually. I was never a media person like all of us. I was a chartered accountant and a company secretary. Uh-huh. And I started my career in financial services and capital markets, and till the age of 35, that was in 2005. I was working into capital markets with leaders of that industry. And all of a sudden, there was a chance, I should say chance. Yes. A Hindi business news channel was coming up. They were looking for a person who understands, speak Hindi very well. Uh-huh. Thodi samajh ho market ki. Ji. Ek achha journalist bhi ho. Right. So, दो तीन quality match होती थी, लेकिन journalist वाली थी नहीं. Right. But somehow, that you developed later on. I hope so. But हुआ ये कि फिर मुझे किसी एक common friend के through पता चला. मैंने try किया. और fortunately हो गया. So I thought कि चलो let's try our hands in something new. And that's the journey started in 2005. I moved completely into media. Ye bada change hua. So you find that thing very helpful in your career as well, sir, after coming into media and journalism, that you had a degree of a chartered accountancy profession. So aapko lagta hai ki usne bahut zyada madad ki aapko is particular media mein excel karne ke liye? मीडिया में आने के लिए बड़ी मदद की. हाँ हाँ. कैसे, मैं बताता हूँ. जब आप कुछ नया ट्राई करते हैं, मतलब डर बहुत ज्यादा होता है. एग्जैक्टली. फेल हो गए तो अच्छा. जो चीज कभी आती नहीं, लाइट कैमरा एक्शन पहली बार देखा तो मतलब आवाज भी नहीं निकल रही थी. जो जिस तरह का ऑडिशन मैंने दिया, शायद आज मुझे कोई दे तो मैं उसे रखूं भी ना. बट समवन केप्ट यू. सो माय बॉसेस वर सो जेनरस. एक्चुअली होता क्या है कि जब आपके पास दो डिग्री है,
और वो डिग्री आपको ये कॉन्फिडेंस देती है कि कुछ नया कर ले. एग्जैक्टली. अगर नहीं चला ये डिग्री तो है ना हाथ में. बिल्कुल. सीए हूं मैं, आराम से कहीं भी खड़ा होऊंगा तो बढ़िया से कमा लूंगा, खा लूंगा, अच्छी लाइफ जीऊंगा. हाँ, यू कैन डू योर प्रैक्टिस एज अ प्रोफेशन. सो ये जो कॉन्फिडेंस आता है ना वो डिग्री से आता है. आई यूज्ड टू गेट बेस्ट एम्प्लॉय ऑफ द ईयर अवार्ड फ्रॉम माय ऑर्गेनाइजेशन. टाइगर बोलते थे मुझे सब लोग वहाँ. सो सब जब अच्छा चल रहा है तो फिर क्यों. बट आई थॉट कि नहीं यार, ये लाइफ में कंफर्टेबल रहने में मजा नहीं है. Yes. कुछ अलग करना चाहिए, कुछ हटके करना चाहिए. मेरे जैसे हजारों अनिल सिंह भी हैं स्टॉक मार्केट में, कैपिटल मार्केट्स में. कुछ नया करके देखूं और चांस मिला है, ऊपर वाले ने भेज दिया है चांस, तो क्यों ना ट्राई करूं. सो दैट कॉन्फिडेंस वाज विद द डिग्री, विद माई रिलेशनशिप विद माई अर्लियर बॉसेज, माई अर्लियर ऑर्गेनाइजेशन. That gave me a lot of confidence. Yes, and that support is very important. Absolutely. So you have very rightly put it, sir. And I would really like to tell it for all my audiences as well. As sir has said that if you really want to achieve something in life, you really need to come out of your comfort zone. Absolutely. Thoda sa discomfort hona zaruri ho jata hai. Only then you are ready to take some new risk, new challenges, and then ultimately you are going to reach the new heights. Sir, you took up the challenge. Ek aur cheez, Shilpa. Ji. सीए की डिग्री प्रोबेबली आज में वो कोई काम नहीं कर रहा जो सीए करता है. टैक्सेशन, ऑडिट, अकाउंट्स, वट एवर, आई मीन ट्रेडिशनल थिंग्स. लेकिन हर डिग्री की एक इम्पोर्टेंस है. एग्जैक्टली. सीए की डिग्री है ना, आपको एक कॉन्फिडेंस तो देती है, लेकिन साथ में एक चीज प्रूव करती है कि आपका आईक्यू लेवल क्या है. एग्जैक्टली, दैट्स वेरी ट्रू. मतलब हर कोई तो सीए नहीं बन सकता. करेक्ट. हाँ? तो मुझे एक चीज जो समझ में आ गई, अगर मैं सीए सीएस होकर मैं यहाँ तक पहुँच सकता हूँ और वो कर सकता हूँ जो मुझे कुछ कभी आता नहीं था. हाँ. तो इसका मतलब है सीए कुछ भी कर सकता है. सीए कुछ भी कर सकता कुछ है. भी कर सकता है. आप सोच लो. राइट. कितने चार्टर्ड अकाउंटेंट से जो आरजे बने, फिल्म एक्टर्स बने, फिल्म मेकर्स बने, मतलब क्या नहीं किया है. सो दिस डिग्री So powerful, right. Amazing. And I would proudly like to say that, sir, कि जिस तरह आपने कहा कि CS कुछ भी बन सकते हैं, and our show, the Chartered Accountants, the Growth Gears, is talking to all those Chartered Accountants जो कुछ भी बने हैं after having this degree. Absolutely. Sir, if I talk to you, like once you have come into this profession, because जब आपको hire किया गया, तो वो hire किया गया था, like most importantly, आपकी degrees को देखकर और जिस तरह के background से आप आते हैं, because they were launching a business channel and into like something related to like capital markets or that. लेकिन जब आप एक बार आ गए, so what were the more challenges that you faced? और क्या आपको लगा कि वो जो आपकी एक risk taking capability थी that was developed during your like course of the chartered accountancy training, so that helped you out? क्या होता है कि जब आप junior level पर अगर आप join कर रहे हैं, तो there are so many people to teach you, handhold you, right? Yes. ये करो, ऐसा करो, ऐसा होता है, वैसा होता है. Now if I join a field at the age of 35, after 13-14 years of my experience, और वो भी organization में number 2 position पे. Exactly. So क्या करना है? Self learning. So वो सीखने की जो शुरुआत हुई, उसके बाद धीरे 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 फिर लग गया कि मैं बना इसी के लिए हूँ. मतलब मैं ऑनेस्टली चल पा आपको बताऊँ, मैं लाइट कैमरा एक्शन के बगैर जी ही नहीं सकता. दिस इज माई लाइफ. That same to you, sir. Because this happens for me, with me as well. Absolutely. Because without light camera action, life is nothing now. Absolutely. Do you remember your days of the Institute of Chartered Accountants? Of course, I would do. Would you like to share some stories with us about that? CA के वक्त राजस्थान हॉस्टल में था, और वो तो आपको पता है उसकी लीगेसी अलग है. बिल्कुल. वो माहौल ही अलग है वहाँ पर पढ़ने का, और वहाँ पे जो सबके सामने बात करने का, वन लाइनर्स, ये वो. सो वो और कॉन्फिडेंस डेवलप हुआ. तो ये तो पता था कि बोलने का काम पड़े तो कर लेंगे, और एनालिसिस करने की ताकत तो हमेशा से सीए की पढ़ाई की थी. तो हॉस्टल के ज़माने में, सीए करने के ज़माने में ये बड़ा था. और हाँ, बाय द वे, और ये सब ये नहीं, ये जो बोलने के, नेतागिरी के जो गुण होते हैं ना, ये वो तब भी थे. 1992 में मैं, हमारे जो सीए स्टूडेंट्स एसोसिएशन होती है विकासा वेस्टर्न रीजन की, मैं उसका सेक्रेटरी था. इलेक्शन भी लड़ लिए सीए करते करते. क्या बात है. सो वो सीए वाली लाइफ तो अमेजिंग. मतलब मेरे ख्याल से वो 3 साल तो जिंदगी के सबसे गोल्डन पीरियड है, दो तरीके से. एक तो वो जिंदगी जी हमने जो हॉस्टल में रहते हुए, और दूसरा उसी की कमाई आज खा रहे हैं. एक्चुअली देखो तो वो 3 साल जो पढ़ाई की ना, वही एन्यूटी इनकम हर साल आ रही है. सो जो कुछ है आज,
इस डिग्री की वजह से. जैसे आपने बोला कि एनालिसिस में हम लोग हमेशा बहुत अच्छे रहे हैं, तो वो जो एनालिटिकल जो एक पावर होती है वो डेवलप की जाती है ड्यूरिंग दिस कोर्स. एंड व्हेन यू आर इनटू द आर्टिकलशिप यू आर नॉट ओनली लाइक ऑन हैविंग द ऑन द जॉब ट्रेनिंग बट यू आर ऑल्सो अर्निंग एट दैट टाइम. एब्सोल्युटली. और मैं इसको एक ही शब्द में बोलता हूँ, जिंदगी में आप उतना ही सक्सेसफुल होंगे जितना आप घिसेंगे. और सीए में जो घिसाई होती है वो लाजवाब है. और जो वो 3 साल तक उससे तपकर निकल गया वो सोना बनता है. ब्यूटीफुल. सो मतलब कोर्स क्या डिजाइन किया है. सारे के सारे है ना कॉलेज टॉपर्स आते हैं सीए करने और पहली बार जिंदगी में फेल होते हैं. अटेम्प्ट तो यही आकर लगता है, पहले तो कभी सोचा भी नहीं फेल. टॉप करने वाले लोग हैं, फर्स्ट क्लास है, स्कॉलर्स हैं, लेकिन यहाँ फेल होते हैं. मतलब यहाँ पास होना बड़ी बात है. सो इट इज वेरी क्रिटिकली डिजाइन्ड. एग्जैक्टली. सो जब आप ऐसा कोर्स पढ़ते हैं जहाँ एंट्री आसान है एग्जिट बहुत मुश्किल है. राइट. घुस कोई भी जाएगा, ये चक्रव्यूह है, निकलना बहुत अभिमन्यू बहुत सारे आते हैं, निकल कौन पाता है. सो पहली चीज क्या, आपके लिए घुसना आसान है, निकलना मुश्किल है. और जब आप निकलते हैं तो एकदम मजबूत होकर निकलते हैं. सबसे बड़ी चीज जो है सीए डिग्री की, एक आपका दिमाग तो प्रूव कर ही देती है कि आपके पास ये डिग्री, लेकिन आपके अंदर मेहनत करने की जो आदत पैदा करती है ये डिग्री. क्योंकि आप आर्टिकलशिप कर रहे हैं, सुबह शाम क्लासेस कर रहे हैं, टाइम ही नहीं है इधर उधर की चीजों के लिए, है ना, फालतू बातों के लिए टाइम नहीं है. एक हिसाब से देखा जाए तो जो ये चार्टर्ड अकाउंटेंसी का ये जो कोर्स है, ये करते हुए एक व्यक्ति टोटली अपनी एक इनबाउंड पर्सनालिटी पे काम कर रहा होता है ओवरऑल. जो आपकी डिग्री की वजह से आपके पास जो नॉलेज है या जो इन्फॉर्मेशन है, एंड टू पुट दैट इन्फॉर्मेशन एंड नॉलेज राइटली टू द ऑडियंस, डज दैट हेल्प इन गियरिंग अप द इकोनॉमी ऑफ द कंट्री? दैट डजंट हेल्प. दैट्स द ओनली थिंग हेल्प. दैट्स द ओनली थिंग व्हिच डिफरेंशिएट्स मी from other anchors. Exactly. Let it be very blunt, straightforward and honest. कोई मैनेजमेंट मुझे इंटरव्यू के दौरान है ना बेवकूफ बना के नहीं जा सकता. नंबर्स में उससे पहले कैलकुलेट करके बता दूंगा. रिजल्ट्स में उससे पहले पढ़ के बता दूंगा. Magic in the fingers. Absolutely. मतलब वो, मैं तो वो कह रहा हूं कि एक तो सीए ऊपर से मारवाड़ी करेला और नीम चढ़ा वैसा हाल है. सो मतलब आप बना ही नहीं सकते जब तक वो कोई सोचे तब तक तो हमारे थे. अच्छा सर, इसका मतलब आपका इतना सेल्स आया, इतना प्रॉफिट. अच्छा ये मार्जिन से आपके मीडिया में ज्यादातर लोग मीडिया बैकग्राउंड से आते हैं. फिर वो स्पेशलाइज फील्ड चुनते हैं कि मुझे क्राइम करना है, कि मुझे जर्नलिज्म करनी है, कि मुझे एंटरटेनमेंट करना है, कि मुझे बिजनेस करना है. हमारा बैकग्राउंड बिजनेस का है. तो आप अपना फील्ड लेकर आए, गलती से मीडिया में आ गए. ठीक है. राइट. फिर तो हमारी कोर स्ट्रेंथ वो है. राइट. जो हमने सीए किया, हमारा जो फाइनेंशियल बैकग्राउंड है, उस कोर स्ट्रेंथ के साथ अगर हम मीडिया सीख गए तो फिर आपको वो दिखता है जो आप देख रहे हैं, जी बिजनेस नंबर वन. ऑफ्टन रैपिडली इंक्रीजिंग फ्रीक्वेंसी ऑफ प्रोवाइडिंग डेली डोज ऑफ इंफॉर्मेशन, द आर्ट ऑफ अडैप्शन इज अ मस्ट फॉर एवरी प्रोफेशनल. The Institute of Chartered Accountants of India trains the professionals with the technical skills to help them adapt with the rapidly changing environment around them. As a result, they are seen excelling in every field of the economy with the deep-rooted asset, Chartered Accountancy. The 21st World Congress of Accountants, known as the Olympics of the Accountancy Profession, is being hosted by ICAI from November 18th to 21st, 2022 at Jio World Center, Mumbai. Being held for the first time in India, this is one of the most prestigious global events of professional accountants organized under the aegis of the International Federation of Accountants, where a conglomeration of 6,000 delegates from over 130 countries exchange views with other accounting and finance professionals from around the world. When Mr. Anil Singhvi, he sits in the newsroom and he is talking to one of the guests. So he's not like, ki ab Anil Singhvi ji aayenge aur gyan denge. It is like that you're talking to the other person. So I would like to ask you that some of the times, does this happen that your guests do ask you, ki aap mujhe please ek ye wala tip de dijiye na, isse main apna portfolio management ya wealth management theek kar lunga. Does that happen with you? Studio mein chhod dijiye aap. Kahan nahi hota ye? Do reason hai. Ek, वो मुझे कुछ अपना समझते तो मांगते. आप किससे मांगते हैं? Right. और आप उसी से मांगते हैं जिससे आप समझते कि वो कैपेबल है देने का. Exactly. So I am never offended. Only thing, suppose आपने मुझे शो के बाद आपने भी मुझे पूछा, अनिल जी 2-3 टिप दे दीजिए, मैं दे भी दूंगा. शिल्पा जी ये ले लीजिए, वो ले लीजिए. प्रॉब्लम क्या है कि शिल्पा जी ने ले तो लिया, आप अभिमन्यु, मैंने आपको चक्रव्यूह में घुसा दिया.
वापस निकालेगा तो नहीं कौन? आता। कहां शिल्पा जी को पकड़ूंगा, शिल्पा जी कहां मुझे पकड़ेंगी कि जो आपने वो दिलवा दिया था उसका क्या करूं? हाँ। वो एक डर रहता है, एंड दैट इज द रीजन आई ऑलवेज प्रीफर टू स्पीक ऑन टेलीविजन। राइट। बहुत लोग मुझे बोलते हैं वो सर वो टीवी वाला मत बताइए, वो जो आप अलग से मुझे, मैंने कहा भाई ऐसा आपको क्यों गलत फहमी कि टीवी पे जो लाखों लोग देख रहे हैं उनको गलत बताऊंगा और आपको अकेले को सही बताऊंगा? सही बताऊंगा, राइट। So, वहां मेरी जिम्मेदारी ज्यादा है। I think that is the USP of yours because you are original at that time also when you are in the newsroom, you are original when you are talking to the people at personal level as well. हो ही नहीं सकता, मेरे लिए पॉसिबल, मैं होना चाहूं तो नहीं हो सकता, मतलब मार्केट लाइफ टाइम हाई बन गया मैं कूद ही जाऊंगा। Right. और कभी बहुत गिर गया तो मेरा मूड खराब, एंड माय व्यूअर्स कैन यू नो रिलेट टू दैट, रिलेट टू दैट एग्जैक्टली। एंड दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल ऑफ अस कि अगर हमारी जिंदगी में कुछ भी चीज होती है तो हमें अपने आप को उस इमोशन से जोड़ना बहुत जरूरी होता है, बिकॉज इट्स ऑलवेज बीन सेड दैट इफ यू आर नॉट इमोशनल एट ऑल यू आर नॉट एट ऑल ह्यूमन बीइंग। मेरा मार्केट ही हर वक्त इमोशन पे चलता है, ग्रीड एंड फियर। हां, अब सेंसेक्स में हर सेकंड मूवमेंट है, मूवमेंट है। क्यों हर सेकंड क्या देश में बदल गया, हर सेकंड क्या कंपनी में बदल गया, इट्स जस्ट द मार्केट, एवरी सेकंड प्राइस चेंजेस, दैट रिफ्लेक्ट्स द मूड। तो अगर मैं ह्यूमन बीइंग होके क्यों अपना रिफ्लेक्शंस रोकूंगा? मेरे साथ जितने लोग काम करते हैं उनको यही बोलता हूँ, ओरिजिनल रहो जैसे हो वैसे। यू थिंक कि ये जो ओरिजिनल रहने की क्वालिटी है, इट स्टार्टेड एट द टाइम व्हेन यू स्टार्टेड योर चार्टर्ड अकाउंटेंसी। व्हाई आई एम सेइंग दिस, क्योंकि आपने कहा कि चार्टर्ड अकाउंटेंसी में आते वही लोग हैं जो टॉपर होते हैं, बट यहाँ पे आके पता चलता है कि अभी मेरे अटेम्प्ट लगने वाले हैं। सो देयर इज द टाइम यू रियलाइज यू नो लाइक ओके अब यहाँ पे मैं गलत हो सकता हूँ, सो यू आर रेडी टू एक्सेप्ट द फेलियर्स। मतलब मैं ऐसा नहीं बोलूंगा कि सबको फेल होना चाहिए, लेकिन होना चाहिए, एक बार होना चाहिए। कारण? I'll tell you what. मैं पहली बार जब फेल हुआ, मतलब इसका मतलब आप समझ लीजिए मैं एक से ज्यादा बार हुआ हूँ। ओके। मुझे लगा एक बार कि यार ये तो जिंदगी बेकार, खत्म कर लेनी चाहिए। एक मोमेंट के लिए वो थॉट आया था। मैं हमेशा स्कूल कॉलेज डिस्ट्रिक्ट टॉप करने वाला, इतना स्कॉलर, मैं फेल हो गया, मुंह क्या दिखाऊंगा? अरे मेरे पेरेंट्स क्या सोचेंगे? फिर उसके बाद जब सोचा आंग बन गए, क्या पास होना बड़ी बात है, फेल होना बड़ी बात नहीं। और वो फेल होने की आदत, या आदत नहीं भी कहूँ तो एक एक्सपीरियंस, यस, वो आपको इतनी स्ट्रेंथ देता है कि जिंदगी में आपके वो आगे बहुत काम आती है। एंड इट गिव्स यू अ लॉट ऑफ पेशेंस। एब्सोल्युटली। अपने आप से ही कॉम्पिटिशन रखना है। 100%। इट स्टार्ट्स विद दैट टाइम। मेरा किसी से है ही नहीं। शिल्पा कितना अच्छा शो कर रही है, उसमें मैं क्या कर सकता हूँ? एग्जैक्टली। मैं कितना अच्छा कर सकता हूँ वो मेरे हाथ में। बिल्कुल। एंड ऑफ कोर्स आई कैन टेल द फिगर्स दैट यू कैन टेल, बट यस आई विल से दैट यू कैन स्पीक द क्रिएटिव लाइंस एज आई डू। एब्सोल्युटली, यू आर वंडरफुल। थैंक यू सो मच सर। सर मैं आपसे जरूर जानना चाहूंगी, व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफ इंडिया, यू नो दिस इज अ काइंड ऑफ इनिशिएटिव वेयर वी आर टॉकिंग टू द डिफरेंट चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हु हैव रीच्ड टू द सर्टेन हाइट्स। आज आप भी इस मुकाम पर हैं जहां पर हम आपके साथ यहां पर बैठकर बात कर रहे हैं। हाउ डू यू सी दिस इनिशिएटिव? बिकॉज यू नो it is very seldom that you find any kind of professional institute doing so much for the profession. Ek cheez batao aapko Shilpa, life mein is stage pe aane ke baad bahut sare awards mile hain, bahut mile aur bahut milenge bhi, to itne sare, lekin ye jo aap interview kar rahe hain iski khushi alag hai meri. Mera profession mujhe recognize kar raha hai. Right. Mere parents mujhe recognize kar rahe hain. From which you have taken that degree. Absolutely. I mean aaj main jo kuch hu, parents or my profession, see institute. 100% undoubtedly. It's not because ki you are interviewing me. Jee. I have told this thing on so many platforms, on so many occasions. Parents to hamesha blessings dete hi hain. Jee, bilkul. Ab aaj institute ne bhi blessing diye to bahut acha lag raha hai. So it is something like ki aapke guru hi aapko aashirwad de rahe hain. Absolutely. Sahi baat hai. Today you are on such a position where you can inspire other chartered accountants, especially the ones who are aspiring to have this degree. So what would you like to tell something for them? Because starting mein jaise aapne bola ki aap CA ban gaye ho, uske baad aap jo chaho aap ban sakte ho. So what would be your advice for all those aspiring only CAs? Two things. One, do what you love what you do. Beautiful. दूसरी जो youngsters हैं जो CA, मेरे parents ने, उनके parents ने हमें एक चीज सिखाया, बेटा जो आंख से देखो उस पर भरोसा करो. So if you see it, you believe it. आज के CA के लिए उल्टा है, if you believe it, you will see it. और CA के लिए करना तो, execution is never a problem.
हमारे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स में एग्जीक्यूशन तो मतलब हमें घोट घोट के सिखाया है, जबकि ये अदर प्रोफेशंस में इट्स अ वाइस वर्सा। एग्जीक्यूशन जो है उनको लगता है कि भाई बहुत ज्यादा मुश्किल होने वाला है, पढ़ाई तो कर ली। एक्चुअली मुझे तो कभी कभी ऐसा लगता है एक बार मुझे फिर से करनी चाहिए, लेकिन वही डर वही लगता है कि वापस अटेम्प्ट लग जाए। नहीं तो इतना बढ़िया करिकुलम है। पहले एक हमारे जमाने में होता था कि सीए बहुत अच्छा काम कर सकता, लेकिन बोलना लिखना प्रेजेंटेशन बनाना एमबीए की तरह नहीं आता। अरे अब तो इंस्टीट्यूट ने जो कमाल किया, बिकॉज माई यंगर सन इज डूइंग सीए। ओके ओके, मेरी फैमिली में मतलब जिधर पत्थर मारो सीए निकलेंगे, सीए निकलेंगे। इतने सीए हैं, एंड दैट्स अ नोबल प्रोफेशन, वी लव वी रेस्पेक्ट। ओके सो अब तो बहुत चीजें चेंज हो गई, अब तो सीए इतने स्मार्ट, इतने शार्प, इतने इंटेलिजेंट और मतलब सो प्रेजेंटिंग। चीजें बदल रही हैं, पीपल आर गेटिंग अपडेटेड एंड थिंग्स हैव बिकम लाइक मोर एंड मोर प्रॉस्पेरस फॉर एवरीवन। सो वी आर रियली थैंकफुल दैट यू हैव गिवन अस सो मच ऑफ टाइम, बट बिफोर साइनिंग अ गुड बाय, हियर इज अ वेरी स्पेशल सेगमेंट दैट आई कॉल शिल्पा भावना स्पेशल। प्लीज, सो दैट्स अ रैपिड फायर। श्योर, if I say one word, what is the first thing that comes to your mind? You have to say it. Chartered accountancy, trust, ICAI, respect, and Z business, my passion. And if I say Anil Singhvi, a normal simple human being, original, that's the correct word, I feel. Yes, absolutely right. Thank you so much, sir, for joining us over here. और आपसे बात करके हमें बहुत अच्छा लगा, and especially because आज हम आपको अपने स्टूडियो नहीं लेके गए, हम आपके स्टूडियो में आ गए। Most welcome, and I'm so happy to host you in my studio, and I'm so thankful to you, Shilpa, and to the institute. जब आपकी institute आपको इसके लायक समझे कि आपने अपने प्रोफेशन में कुछ ठीक किया, अच्छा किया, अच्छा किया है, तो दिस इज मच मच बियॉन्ड देन एनी अवार्ड एक्चुअली। दैट्स सो ब्यूटीफुल, थैंक यू सो मच सर फॉर जॉइनिंग। थैंक यू सो मच। आफ्टर हैविंग एन इंटरैक्टिव सेशन विद सीए अनिल सिंघवी टुडे, आई कैन एक्चुअली से दैट चार्टर्ड अकाउंटेंट्स आर नॉट जस्ट प्रोफेशनल्स, दे आर originals. Maybe that is why we call them the growth gears. This is Shilpa Bhavna signing off for today, and we will meet you in the next episode with yet another inspire the generations. Thank you so much. Jai Hind.